बच्चा लोग, वेलकम टू लर्न विद बेबी सिटर। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं बर्ड्स नेम। जी हाँ, पक्षियों के नाम। तो घंटी बजाओ और शुरू हो जाओ। पैरट, पैरट हिंदी में हम इसे मिट्ठू कहते हैं। बैट, बैट हिंदी में हम इसे चमगादड़ कहते हैं। क्रेन, क्रेन हिंदी में हम इसे सारस कहते हैं। क्रो, क्रो हिंदी में हम इसे कौवा कहते हैं। ईगल, ईगल हिंदी में हम इसे गिद्ध कहते हैं। हॉक, हॉक हिंदी में हम इसे बाज कहते हैं। किंगफिशर, किंगफिशर हिंदी में हम इसे राम चिरैया कहते हैं। मैना, मैना हिंदी में हम इसे मैना कहते हैं। नाइटिंगेल, नाइटिंगेल हिंदी में हम इसे बुलबुल कहते हैं। ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच हिंदी में हम इसे शुतुरमुर्ग कहते हैं। आउल, आउल हिंदी में हम इसे उल्लू कहते हैं। पार्ट्रिज, पार्ट्रिज हिंदी में हम इसे तीतर कहते हैं। पिकॉक, पिकॉक हिंदी में हम इसे मोर कहते हैं। स्वान, स्वान हिंदी में हम इसे हंस कहते हैं। स्पैरो, स्पैरो हिंदी में हम इसे गौरैया कहते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग बच्चा लोग। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।